दर्शक बंधु सारा राज्य में एबे शीतर लहरी जारी रही। पहली पहली शीतर स्पर्श में समस्ते बेस आमोदित होउछंती। किंतु ए शीत सीजन आसीबा परे समस्त मनरे गोटे कथा ए जो थंडा हेउची बा ज्वर हेउची केमिति मुक्ति पाइबा। कारण घरे घरे बर्तमान थंडा ज्वर काशरे समस्ते आक्रांत होउछंती। छोट पिला ठारू आरंभ करी वयस्क युवक समस्ते आपण देखंतु जेउठी की जानतु ना कहि समस्ते किए कासुथिबे कि थंडारे पड़िथिबे तो किए ज्वररे पड़िथिबे एवं विशेष करी छोट पिला अधिक मात्रा रे आक्रांत होउछंती। आ कोविड परठू जहा लक्षण देखिबा को मिलिछि लगातार भाबे थंडा कंटिन्यू समस्त देहरे रहउछि। अर्थात जो थंडा 3-4 दिन पर छाड़ी जाए ता 15 दिन पर्यंत भी कहा देहरे रहउछि। आ शीत दिन रे आंठू गंठी रोग रे पीड़ित थिबा लोकंकर जंत्रणा भी बेस बढ़ी जाइछि। एबे आसंतु जानिबा ए रोगर केमिति घरोई उपचार करा जाई परिबो। शीत दिन रे थंडा बढ़िबा सह ज्वर थंडा रोगी संख्या जेहेतु बढ़ुछि आ एथिरु मुक्ति पाइबा पय आपण संगे संगे एलोपैथिक औषध आनी खाइ देउछंती। कासरु मुक्ति पाइ सिरफ खाउछंती। किंतु बाड़ी रे थिबा तुलसी पत्र अळा घिकुआरी तेजपत्र गोलमरीच ए सबु गछ को आपण गुरुत्व दियंती नाही। किंतु वर्तमान समय आसिलानी शीत दिन रे जेतेबे आंठुगंठी समस्या भी बढ़ी जाउछि सबु आयुर्वेद रे एहार उपचार रहिछि। आयुर्वेद पद्धति रे विभिन्न चेरमूली रे प्रस्तुत औषध तेल आपण व्यवहार कले आंठुगंठी समस्या रु मध्ये मुक्ति मिलिथाय। आ शीत दिन आसिले विभिन्न चर्म रोग रे भी आपण माने पड़िथांती। सेथि पाई मध्ये घरोई उपचार रहिछि। आपण चाहिले याकू घरे भी प्रस्तुत करि परिबे। थंडा काश ज्वर दूर करिबा पई आपण जो तुलसी पत्रर रस व्यवहार करंतु जहा द्वारा रोगीर रोग प्रतिषेधक शक्ति भी वृद्धि पाइताय। तेणु थंडा ज्वर काश नियंत्रण रे रहिताय। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा पॉलिटिक्स।